आप भी विदेश जाना चाहते हैं तो और पैसा नहीं है तो आपके लिए लाए हैं फ्री वीजा। जी हाँ, सही सुने, बिल्कुल फ्री वीजा। इन्फॉर्मेशन ओनली, परफेक्ट ग्रुप प्रोवाइड्स लीगल गाइडेंस ओनली, वी डू नॉट सपोर्ट गारंटी क्लेम्स, स्कैम्स और एनी फॉर्म ऑफ एक्सप्लॉयटेशन। कंपनी प्रोवाइड्स फ्री वीजा एंड फ्री फूड। दुबई की 45 साल पुरानी कंपनी 700 का इंटरव्यू लाए है आपके ट्रेड का। 2 दिसंबर को सिवान में और 3 दिसंबर को गोरखपुर में। पूरा 11 ट्रेड है और हाँ, कंपनी पूरी तरह से जेन्युइन है। अगर आप चाहते हैं एक अच्छे कंपनी में काम करना तो बिल्कुल इंटरव्यू मिस मत करिएगा। इस कंपनी में सिर्फ 8 घंटा ही ड्यूटी करना है और उसके बाद ओवर टाइम मिलेगा, जिसकी वजह से आप सैलरी से ज़्यादा कमा सकते हैं। इंटरव्यू की अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे नंबर पर कॉल करिए।